कवरिंग, ये वाली सारी कवरिंग, ये कवरिंग और ये भी कवरिंग इसकी। ये इसका कोर है ना, ये ब्लू कलर जो है ना वो क्लेडिंग है, ठीक है। अब ये हटा, ये जो है ना इसको बोलते हैं स्ट्रिपर, इसी से हम ये काम करते हैं, मतलब ये जो ऊपर का कोर निकालना इससे हम करते हैं। ये हो गया हमारा मेजरमेंट, जो कनेक्टर का होता है ना इसका मेजरमेंट वहाँ से दिया भी होता है। देखो कितना लेंथ होना चाहिए, देखो ये आराम से निकाल रहे हैं, क्योंकि अगर इन्होंने ज़्यादा प्रेस कर दिया ना जो कोर है ना वो टूट जाएगा। हाँ ये सर ये थोड़ा नाजुक है। हाँ, ये कभी कभार 2-3 बारी भी निकालना पड़ता है। ये खराब हुआ थोड़ा बस शुरू इसलिए। अब इसकी एडजस्टमेंट अगर करेगी ये तो टाइम लगेगा। हाँ इसका ये थोड़ा बहुत ऊपर से हटना चाहिए बस। अब यहाँ पर इसकी लेंथ भी होती है 9 mm, इसमें जाना चाहिए 90। इसमें ये हो गया मैनुअल कनेक्टर, इसी को हम बोलते हैं FNC। इसमें लिखा भी होगा लगभग, सारा चाइना से ही आता है। ये कट टूल का ये एग्जैक्टली 90 डिग्री पे कट मारता है फाइबर। ये इस पे गया, इसको पूरा देखना कैसे रखेगा। 90 हुआ है बराबर। ये 90 फिर भी हम दिखाते हैं, ऐसे लगाते हैं इसके ऊपर। हाँ ये इससे कट करता है, पुश किया वहाँ से कट हो जाएगा खुद। ये 90 डिग्री एग्जैक्ट कट करता है। ख्याल है इसमें कुछ क्लैडिंग ऊपर से। देखो ये इसके 3 पार्ट्स होते हैं। ये हो गया इसका शू, इसको बोलते हैं ना, ये इसका कैप हो गई लास्ट में डालते हैं। उसके बाद इसमें डालना पड़ता है। कोई बात नहीं, आप लगाओ ना। ये जो ऐसे होता है ना तो ये लॉक हो जाता है ऐसे। ये वाला लॉक हो गया, ऐसे हमें इसमें फाइबर लगाना होता है। जी सर। उसके बाद देखो इसमें डालना पड़ता है। और इसमें बेंड होना चाहिए, सी बेंड, एक छोटा सा बेंड होना चाहिए यहाँ पर बेंड आना चाहिए, क्योंकि ये इसमें जाएगा, जब ये यहाँ ले जाएगा ना ये बंद हो जाएगा ऑटोमेटिकली इसलिए। ये बंद किया, उसके बाद अभी लॉक इसने किया ऑलरेडी, ये हो गया लॉक। उसके देखो इसको देखना पड़ता है, ये मतलब इस साइड नहीं आनी चाहिए, इस तरफ लगाना पड़ता है। बस हो गया कनेक्ट। उसके बाद ये निकाल के बन गया कनेक्टर हमारा। कनेक्टर ये हो गया मैनुअल सप्लाई। और उसमें हम कनेक्टर यूज नहीं कर रहे हैं।